आज मैं सुबह अपने खरगोश को खाना देके उसको थोड़ी देर प्यार कर ही रहा था, इतने में देखता होगी मेरे पूरे मास्टर केज में धीरे धीरे करके जंग लग रहा है। और भाई इसका सोल्यूशन जल्दी निकालना होगा, नहीं तो पूरे केज को खत्म कर देगा। तो इसके लिए मैं पहले पूरे केज को घिस के उसका पूरा जंग निकालने के बाद पेंट और ब्रश लेके आके पूरे केज में अच्छे से रंग लगाने लग जाता हूँ। और भाई ये बहुत मेहनत का काम है। और कल मैं अपने इस मेल कॉकटेल के लिए एक फीमेल कॉकटेल लेके आऊंगा मार्केट से। और भाई देखो ये काम खत्म करते करते शाम हो जाए और शायद अगली वीडियो में आप लोगों को कुछ बढ़िया चीजें देखने को मिल जाए, जैसे कि कबूतर अलग अलग तरीके के। और इसके बाद वाले वीडियो में आना भूलना मत। चलो बाय, और हाँ लाइक करके जाना।